हेलो स्टूडेंट्स, सो लास्ट क्लास रे हमें डिस्कस करू थुलु द चैप्टर लिविंग वर्ल्ड। सो लिविंग वर्ल्ड रे एपर्यंत हमें कौन-कौन डिस्कशन कर सालुनी, द फर्स्ट फीचर्स ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स, देन वी हैव डिस्कस्ड अबाउट डाइवर्सिटी, देन डिफरेंट स्टेप्स ऑफ टैक्सोनॉमी। सो इन टुडेस क्लास वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट बाइनोमियल नोमेनक्लेचर। सो लेट्स स्टार्ट विथ बाइनोमियल नोमेनक्लेचर पार्ट। बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, तो आ माने कौन आम देखा बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, इट इज ए प्रोसेस ऑफ साइंटिफिक नेमिंग सिस्टम। सो बाय दिस नोमेनक्लेचर वी विल गिव और असाइन ए प्रॉपर एंड डिस्टिंक्ट नेम टू ईच एंड एवरी लिविंग ऑर्गेनिजम्स। सो ये जो प्रोसेसटा जो बाइनोमियल नोमेनक्लेचर जो कन्सेप्टा, इट वाज इंट्रोड्यूस्ड बाय कार्लस लेनियस। दैट इज व्हाई कार्लस लेनियस इज रिगार्डेड एज फादर ऑफ बाइनोमियल नोमेनक्लेचर। सो कार्लस लेनियस ही इंट्रोड्यूस्ड फर्स्ट टाइम दिस प्रोसेस, हेंस इज कार्लस लेनियस is regarded as father of binomial nomenclature। So कार्लस लेनियस कर जो ओरिजिनल नाम टा थिला कार्ल वॉन लेन, ओके, तो आंकर जो स्टार्टिंग नाम टा थिला कार्ल वॉन लेन, तो सी कौन कले बाइनोमियल नोमेनक्लेचर रे इंट्रोड्यूस करी नाटा को सॉर्ट कर देले, एंड दैट इज हैविंग टू नेम्स। एठी हमें देखुचे कि कार्ल वॉन लिन तीन टा नेम थिला, ताकू से कौन कले बाइनोमियल नोमेनक्लेचर रे कार्लस लेनियस कर देले, इट इज हैविंग टू नेम्स, ओके। एंड ये जो रूल्स बा गाइडलाइंस बाइनोमियल नोमेनक्लेचर रे अच्छी, that guidelines is agreed with international codes. Last class we have discussed various international codes like the ICZN, ICBN, ICNCP, ICVN and ICBECN. Different international codes are there for nomenclature of different organisms, okay. To ye jo Carolus Lilas rang concept jo thila, different rules upar ame discuss kariba. What are the roles of binomial nomenclature? Okay, so let's start. What are different roles? Different roles of binomial nomenclature. And the first role, that is each and every living organism that is assigned with two name only. Binomial means what? Bi means your two, nomial means name. So every living organism is assigned with two name. Kon kon se dita name rahibo? The first part is the genus name and the second part is the species name. So each living organism that is assigned with two names, assigned with two names. First component kon hai jo, what is the first component? First component, that is name of genus or genus name. Second component of the binomial nomenclature, that is your specific epithet,
or you can say the name of species. Name of species. Okay. The first component is the genus name, and the second component it is your species name. For example, here I will be citing one example for you. That is, suppose for human being. Okay. The scientific name of human being. Human being, you all know the scientific name of human, that is Homo sapiens. This is called as your Homo sapiens, and the Homo, this is the first part. Homo is the first part and it is the genus name, and sapiens is the second part, which is your species name. This part is clear. Human being, the scientific name is Homo sapiens. Homo is the first component of binomial nomenclature and it stands for the genus name, whereas the species name is sapiens here. This part is clear. Okay. So next part, the second rule, rule number 2. Rule number 2. What is the second rule? Rule 2 kon kahuchi ki jo name ame daba, scientific name, these names are Latin origin. Sita ko language re ame lekhiba, in Latin language. Okay, the scientific name are written in Latin language. Scientific name that is in Latin language. Theek achi? So why this is written in the Latin language? Because the Latin language is a dead language. In Latin language ta kon achi? It is a dead language. So when I say dead language means what? A language ta be recently have used only in the spoken versions. Latin language of speaking re use only, it is always used in writings. It is, that is why called as dead language. So manekara gute species ta different country ru ko gute country ru seta discover hela, in from India, from Pakistan, from USA, like that. To see jo species ta ko me nomenclature kariba, that must be in the Latin language. So words may be of Latin origin or it is Latinized. Okay, taku ame Latin language re note kariba. Or if the species is originated in other country, kou bi country re species ta discover ho, se natak ame kon kariba, Latinized kari dawa. Thik achi? Why? Because Latin language is a dead language. Our language ta kebe change hobani, except Latin. Au kon si language use kari kire jodi ame taku scientific nomenclature taku naba, se language ta time to time change hei jaye. That is why the scientific name is going to be changed in future. So first definition se ame kon koithile, it is uniform throughout the world, it must not be changed. Sethi bhai ame gote dead language ra help nelu, that is your Latin language. This part is clear. Kimiti lekheba aku, these are written in italics. Language is Latin but written in italics. Scientific names are written in italics. Italic alphabet ra me lekhiba. This part is clear. For example, mango. Mango ro jodi Latin language ame naba, tale mango ro scientific name ta kon hijibo? For example, mango, scientific name is Mangifera indica. Mangifera indica, it is the scientific name of mango. So it is the Latin. Indica is Latin. The indica stands for the mango originated from India. Mango ro jo origin jodi ame dekhiba, that is from India only. But ataku ame lekhiba ko Latin language, so name changes. That is,
मेंगी फेरा एंड इंडिका एंड इन दिस साइंटिफिक नेम द मेंगी फेरा इज द जेनस नेम द फर्स्ट कंपोनेंट इंडिका इज द स्पेसिस नेम और द सेकंड कंपोनेंट आई थिंक दिस इज क्लियर टू एवरीवन ओके तो नेक्स्ट पार्ट ऑफ एन अवर थर्ड रूल रूल नंबर थ्री सो रूल थ्री कौन कौन सी व्हाट इज अबाउट थर्ड रूल रूल थ्री ये जो साइंटिफिक नेम आम लिखुं दैट इज द जेनस नेम एंड द स्पेसिस नेम से किसी रूल अच्छे दैट इज रूल थ्री ओके सो जेनस नेम दैट बिगिन्स विथ इनिशियल कैपिटल लेटर तर इनिशियल लेटर टा कौथरे लिखिबा आमे कैपिटल अल्फाबेट रे लिखिबा कैपिटल लेटर रे आमे लिखिबा स्पेसिस नेम टा कोन हबो स्पेसिस नेम दैट स्टार्ट्स विथ दैट बिगिन्स विथ इनिशियल स्मॉल लेटर तर जो स्टार्टिंग लेटर टा स्पेसिस रो सेटा आमे कैपिटल ले नो लिखिकिरी स्मॉल लेटर बा स्मॉल अल्फाबेट रे आमे लिखिबा ओके फॉर एग्जांपल टाइगर हियर आई एम साइटिंग द एग्जांपल ऑफ टाइगर फॉर यू एंड द साइंटिफिक नेम फॉर टाइगर दैट इज पंथेरा टाइग्रिस साइंटिफिक नेम इज पंथेरा टाइग्रिस and you all know the first component that is panthera is the genus name and my second component tigris is my species name you see the initial letter eti kon achi panthera this p the genus name begins with initial capital letter and my species name tigris also begins with initial small letter that is genus name written in capital initial and species name written in initial small letter rule number 3 is clear to everybody okay ete bele bi gude scientific na lekho jo tara jo genus name ta tara initial capital letter start karibo and the species name begins with initial small letter is it clear okay next part rule 4 फोर्थ रूल टा बाइनोमियल नोमेनक्लेचर रे हम देखि परबा व्हाट इज अबाउट रूल 4 रूल 4 ई जो जेनस नेम हो बा स्पेसिस नेम हो जेनस नेम और स्पेसिस नेम एटा केते लेंथ रो रहिबा दरकार सी जो अल्फाबेट थिवो जो लेटर थिवो से लेटर रो रेंज केते रहिबा दरकार फॉर जेनस नेम द लेटर मस्ट बी विदिन 3 to 12 जेनस रो जो नाटा रहिला विदिन हाउ मच 3 to 12 लेटर नॉट लेस देन 3 नॉट मोर देन 12 3 लेटर से कम हमन कि 12 लेटर्स अधिक हमन दैट इज द रूल सेम फॉर स्पेसिस नेम इट इज ऑल्सो विदिन 3 to 12 लेटर दिस पार्ट इज क्लियर गोटे एग्जाम्पल ना जापर फॉर एग्जाम्पल राइस साइंटिफिक नेम ऑफ राइस इज व्हाट राइस रो साइंटिफिक नेम टा ओराइजा सटाइवा ओराइजा सटाइवा ओके एंड यू सी This is my genus name. This is my species name. It is binomial. Initial letter of genus that is capital O, and initial letter of species that is S is my small alphabet. But here the number of letter I have to count. Okay, for genus, this is my genus name, and this is my species name. The first component is genus, and my second component is my species name. So you count please 1 2 3 4 and 5 genus name that is 5 letter
स्पेसिस नेम यू काउंट प्लीज 1, 2, 3, 4, 5 and 6 हैविंग 6 अल्फाबेट्स बट द रेंज इज 3 to 12 द रेंज इज विद इन 3 to 12 द रेंज इज विद इन 3 to 12 दिस पार्ट इज क्लियर 5 इज इन बिटवीन 3 and 12 6 इज इन बिटवीन 3 and 12 दिस रूल इज वैलिड ओके नेक्स्ट कॉन्सेप्ट नेक्स्ट रूल रूल नंबर 5 रूल 5 कौन कहउछंती रूल 5 रे व्हाइल राइटिंग द साइंटिफिक नेम यू जेनस नेम एंड स्पेसिस नेम मस्ट बी अंडरलाइन इफ इट इज हैंड रिटन जदी हाथरे आमे लिखुचे इफ इट इज हैंड राइटिंग देन दीज टू वर्ड्स जेनस एंड स्पेसिस आर सेपरेटली अंडरलाइन बट इफ इट इज प्रिंटेड यू टाइप इन कंप्यूटर इफ इट इज प्रिंटेड then there is no underline but it is printed in italics okay so me se point ta ko note kariba scientific name that is printed in italics jete bele bhi print houch that is in italics remember the language always latin बट इटालिक्स लिखा द अल्फाबेट इज इटालिक्स द लेटर इज इटालिक्स बट लैंग्वेज इज लैटिन ओके बट व्हेन इट इज हैंड रिटेन द साइंटिफिक नेम व्हेन इट इज हैंड रिटेन साइंटिफिक नेम इफ इट इज हैंड रिटेन जदि से लैंग्वेज टा को हमें हैंड राइटिंग रे लिखुचे हैंड रिटेन करुचे तले ता पई गुटे सेपरेट रूल अछि अब से रूल टा कौन जेनस एंड स्पेसिस नेम्स आर अंडरलाइंड सेपरेटली ओके सो जेनस एंड स्पेसिस नेम अंडरलाइंड सेपरेटली दिस रोल गोटे एग्जाम्पल आम नहीं पारा एंड हियर द एग्जाम्पल इज पटाटो ओके आई विल बी गिविंग साइंटिफिक नेम फॉर पटाटो पटाटो रो साइंटिफिक नेम टा कौन सोलानम ट्यूबरजम ट्यूबरजम ओके नाउ This is the genus name is underlined separately. Species name is also underlined separately. Okay. So this is the genus name Solanum. Species name Tuberosum. It is handwritten. I am writing in this board. That is why I have to underline it separately. This rule number 4 is clear. Okay. Next part. Rule 5. फिफ्थ रूल कौन कहते रूल 5 रूल 5 फिफ्थ रूल टा कौन कहे कि जो साइंटिस्ट ये साइंटिफिक नेम टा दे थे साइंटिस्ट जो नाम द नेम ऑफ साइंटिस्ट इट मस्ट बी रिटेन आफ्टर द स्पेसिस नेम इन एब्रीविएटेड फॉर्म एब्रीविएटेड फॉर्म मीन्स इन शॉर्ट फॉर्म एक्सप्लेन करिवा नेम ऑफ साइंटिस्ट रूल 5 नेम ऑफ साइंटिस्ट हु डिस्कवर्ड द स्पेसिस हु डिस्कवर्ड द स्पेसिस जो साइंटिस्ट स्पेसिस टा को डिस्कवर करिथिबे इज रिटन After species name in abbreviated form abbreviated form this is clear example but example ame naba say for example lion
ओके द साइंटिफिक नेम इज पंथेरा लियोन. ओके लायन द साइंटिफिक नेम इज पंथेरा लियोन. द फर्स्ट कंपोनेंट इज माय जेनस एंड द सेकंड कंपोनेंट इज माय स्पेसिस. ओके आई हैव टू अंडरलाइन सेपरेटली आकु अंडरलाइन करू छी. दिस इज द जेनस नेम. लियोटा कौन स्पेसिस नेम. इज इट क्लियर. इफ इट इज हैंड रिटन इज मस्ट बी अंडरलाइंड सेपरेटली. द जेनस एंड स्पेसिस अंडरलाइंड सेपरेटली. यू काउंट द नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. जेनस नेम 8 विद इन द रेंज. स्पेसिस नेम 3 विद इन द रेंज. सो एवरी रूल इज वैलिड. Now after the species name, I have to write the name of scientist who discovered this. And the scientist is Linnaeus. So Linnaeus is written in short, and it is L-I-N-N. Lin. Okay. Genus name, species name, name of scientist in abbreviated form. Lin stands for Linnaeus. Okay. This Lin here stands for what? Linnaeus, Carolus, Linnaeus. This is clear. Next part, next rule. So rule number 6. Sixth rule ta kon kouchanti dekhiba. Sixth rule. Mone karo gote species ku, same species ku world ro dita different place re dui jana scientist discover kale. एवं सी तांकु निज हिसाब रे दुईटा ना दे देले. से को नाटा को हमें एक्सेप्ट करिबा को नाटा को हमें रिजेक्ट करिबा. दैट द रूल नंबर 6 इज स्पीकिंग अबाउट दिस सिक्स्थ रूल. ओके तो 6 नंबर रूल कहूची कि जो नाटा आगे दिया है द फर्स्ट नेम बाय द फर्स्ट साइंटिस्ट दैट इज एक्सेप्टेड इन द इंटरनेशनल कोर्स. तो जो नेम टा फर्स्ट एक्सेप्ट हेतु सेटा वैलिड बाकी नेक्स्ट अदर ऑल नेम्स आर रिजेक्टेड. ओके दिस इज कॉल्ड एज ऑर्डर ऑफ प्रायोरिटी. ऑर्डर ऑफ प्रायोरिटी द फर्स्ट नेम इज एक्सेप्टेड एंड अदर आउ जितकी पछरे आसीबे अदर नेम दीज आर रिजेक्टेड. फर्स्ट नेम टाक हम एक्सेप्ट करिबा सेकंड ऑनवर्ड्स ऑल नेम्स आर रिजेक्टेड. इज इट क्लियर. सो ई सब थिला रूल्स ऑफ बाइनोमियल नोमेनक्लेचर. नेक्स्ट पार्ट हमें जीवा दैट इज डिफरेंट टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज. ओके सो कम टू टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज. नेक्स्ट पार्ट ऑफ द चैप्टर दैट इज योर टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज. टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज माने कौन कैटेगरीज और रैंक्स और यू कैन से द लेबल्स. सो व्हेन वी क्लासिफाई अ लिविंग ऑर्गेनिज्म वी हैव टू क्लासिफाई इन डिफरेंट लेवल्स डिफरेंट स्टेप्स. फॉर एग्जांपल गुड एग्जांपल हमें नवा कि तुम्हें घरे बसिकिरी मोबाइल ने गोटे आमाजन रे ऑर्डर कल गोटे जिनसटा किसी भी गोटे जिनस तुम ऑर्डर कल. फॉर एग्जांपल यू ऑर्डर ए मोबाइल्स तुम गोटे मोबाइल ऑर्डर कल तो सेटा तुम घरे डेलीवरी हो सी तुमको खोजी कोड पाइब से लोकटा सी जो डेलीवरी बॉयटा तुमको खोजी कोड पाइब ताको स्पेसिफिक करवा तुम पाखे पहुँचापी तुम एड्रेस दरकार है तुम नाटा लिख ल योर विलेज नेम हाउस नंबर देन लैंडमार्क देन योर पोस्ट ऑफिस वाया योर डिस्ट्रिक्ट योर स्टेट योर कंट्री. तो सी कौन खोजी खोजी करी तुम पाखे पहुँची जीव तुमको स्पेसिफिकली से पाई जदि से तुम हाउस नंबर पाखे पहुँची जाए एंड योर नेम एंड मोर स्पेसिफिक इज योर मोबाइल नंबर तो ताको धीरे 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 डिफरेंट लेवल्स स्प्लिट करदेलु. कंट्री को स्प्लिट कले स्टेट ताको स्प्लिट कले डिस्ट्रिक्ट ताको स्प्लिट कला परे ब्लॉक और पुलिस स्टेशन देन योर पोस्ट ऑफिस देन योर विलेज देन द लैंडमार्क द हाउस नंबर एंड यू. सो ताको स्प्लिट करिया पड़ो स्पेसिफिक करिया पड़ो एट डिफरेंट लेवल्स डिफरेंट रैंक्स. सो व्हाइल क्लासिफाइंग लिविंग ऑर्गेनिज्म
तार भी डिफरेंट स्प्लिट्स अच्छे डिफरेंट स्टेप्स अच्छे डिफरेंट रैंक्स अच्छे दीज रैंक्स द और कैटेगरीज और लेवल्स यूज्ड इन टैक्सोनॉमी क्लासिफिकेशन ऑफ एन ऑर्गेनिज्म इज कॉल्ड एज टैक्सोनॉमी कैटेगरीज ओके सो दीज आर रैंक्स और लेवल्स और स्टेप्स और कैटेगरीज ठीक अच्छे डिफरेंट स्टेप्स लेवल्स रैंक्स टू व्हिच एन लिविंग ऑर्गेनिज्म इज क्लासिफाइड ओके टू व्हिच ए लिविंग ऑर्गेनिज्म इज क्लासिफाइड गोटे लिविंग ऑर्गेनिज्म को हमें क्लासिफाई करिबा ठीक अच्छे सो कौन कौन डिफरेंट लेवल्स अच्छी रैंक्स अच्छी स्टेप्स अच्छे हमें नोट करिबा देर आर सेवेन ऑब्लिगेट कैटेगरीज आर देयर ऑब्लिगेट मीन्स कंपलसरी सो देर आर हाउ मेनी सेवेन ऑब्लिगेट कैटेगरीज और रैंक्स आर देयर और लेवल्स आर देयर और स्टेप्स आर देयर कौन कौन कैटेगरीज हमें नोट करिबा एठी किंगडम देन फाइलम क्लास ऑर्डर फैमिली देन जेनस देन स्पेसिस सो हाउ मेनी 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7 सेवेन ऑब्लिगेट कैटेगरीज आर देयर तो आपको मन रखिया पे गोटे ट्रिक अच्छे गोटे नामोनिक अच्छे बाय यूजिंग द फर्स्ट लेटर सो सब फर्स्ट लेटर नवा फॉर एग्जांपल किंगडम रु के नेले फाइलम रु पी क्लास रु सी ऑर्डर रु ओ आसला फैमिली रु एफ जेनस जी एंड स्पेसिस एस ताकु नेकि हम गोटे टेक्निक बनाए गोटे ट्रिक बनाइबा कौन है पर ओके सो कौन से ट्रिक टाब कीप पॉट क्लीन अदरवाइज फैमिली गॉट सिक दीज आर माय नेमोनिक्स और ट्रिक्स यू सी सो स्टार्टिंग लेटर टाक नियो कीप पॉट क्लीन अदरवाइज फैमिली गॉट सिक तुम्हारे जितने पार्ट्स अच्छे यूटेंसिल्स अच्छे क्लीन रख अदरवाइज तुम फैमिली सिक हो रोग आक्रांत हो जाए ओके सो के स्टैंड्स फॉर माय किंगडम पी स्टैंड्स फॉर माय फाइलम क्लास ऑर्डर फैमिली जीनस एंड स्पेसिस रिमेंबर दिस नामनिक ओके विल गेट द आंसर गेट द सीरीज और लेवल्स दिस इज क्लियर नेक्स्ट पार्ट वी हैव टू गो इन डिटेल्स अबाउट ईच लेवल्स Now see, mnemonics टाक मुझे गोटे साइड रे नोट करूची keep, pot, clean, otherwise, family got sick. These are my different ranks or levels. Okay? तो इट जुदे हमें kingdom रू species आड़ को जीवा from kingdom towards species. So what will happen? Kingdom is the larger unit of classification it is the biggest unit of classification you can compare with your country country ta kon sobutar bada asi bala address bhitare specific ta kon your house number that is more specific the delivery boy will found at your home jodi mu gude address kichi lekhibi ni tama na ta lekhi debi india lekhi debi se koudi khoji tumko paibo tum order ta deliver karibo it is not possible by this delivery boy तो सेथिपाई कौन हुए हमको स्प्लिट करने को पड़े डिफरेंट लेवल्स डिफरेंट रैंक्स सो सी खोजी खोजी कर तुम घर पाखे जाए पहुंचो एट योर हाउस नंबर ओके सो फ्रॉम किंगडम टू स्पेसिस इफ आई विल मूव देन द स्पेसिफिसिटी अमंग द ऑर्गेनिज्म विल इंक्रीज
द ऑर्गानिज्म विल बिकम मोर एंड मोर स्पेसिफिक ओके फ्रॉम किंगडम टू स्पेसिस स्पेसिफिसिटी दैट विल इंक्रीज स्पेसिफिसिटी इंक्रीजेस द ऑर्गानिज्म विल बिकम मोर एंड मोर स्पेसिफिक ओके And the number of individual will decrease from kingdom to species. The number of organism will decrease. But on other hand, if I move from species to kingdom, what will happen? Which kind of change you will get? Species रुचि दिया मैं kingdom आड़ को आशीवा ताले कौन टा increase अब कोई लो? From species to kingdom, number of organisms. Number of organisms will increase. But a species with the genetic organism, rebe gota genus re taat odhika rebe gota genus re jitik rebe taat odhika family rebe taat odhika order, taat odhika class, taat odhika phylum and kingdom. It is the maximum number. So, kingdom is the highest unit of taxonomic categories and species is the लोएस्ट यूनिट ऑफ टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज तो हमें कौन करिबा फ्रॉम स्पेसिस ऑनवर्ड्स विल डिस्कस सो फर्स्ट कैटेगरीज हमें नबा दैट इज योर स्पेसिस स्पेसिस मींस व्हाट इट इज द लोएस्ट यूनिट ऑफ टैक्सोनॉमी smallest unit of taxonomical classification system so species tala sobutharu lowest unit it is more specific ta bitre kebal gote organisms thiba same type ro organisms thibo so species ta kono when I try to define species jete bele mu gote species ko define kariya pai try karibi tale how can I define so I can define in this way species is a group of morphologically similar individuals thik achi स्पेसिस डेफिनेशन कौन हम ग्रुप ऑफ मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर इंडिविजुअल्स दे कैन freely interbreed among themselves in nature and produce fertile offspring फर्टाइल ऑफ स्प्रिंग्स तो ये जो हम गोटे एग्जांपल नबा कि ग्रुप ऑफ मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर इंडिविजुअल्स माने कौन यू ऑल नो मॉर्फोलॉजी मीन्स एक्सटर्नल अपीयरेंस एक्सटर्नली से ग्रुप जितकी एनिमल्स थी प्लांट्स थी अलाइक है दे लुक सिमिलर फॉर एग्जांपल टाइगर ग्रुप ऑफ टाइगर्स अच्छा बहुत सारे टाइगर अच्छा ऑल द टाइगर्स विल लुक सिमिलर टू इच अदर मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर से जगह मन कर गोटे टाइगर थी गोटे डॉग थी गोटे ऑल्फ थी गोटे कैट थी गोटे फिश थी सो यू कैन नॉट से देम एज ए स्पेसिस स्पेसिस रे जितकी भी इंडिविजुअल्स रहिबे ऑल आर इन सिमिलर एक्सटर्नल अपीयरेंस इज इट क्लियर सेकंड पॉइंट कौन कह दे कैन फ्रीली इंटरब्रीड अमंग देमसेल्व्स इन नेचर तो सी जो ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स थे भितर किसी मेल इंडिविजुअल किसी फीमेल इंडिविजुअल्स थे भितर इंटरब्रीड हो पार सेक्सुअल रिलेशनशिप रही पार मेटिंग इज पॉसिबल इन नेचर दे कैन इंटरब्रीड दे कैन मेट अमंग देमसेल्व्स फ्रीली इन नेचर सो दैट दे विल रिप्रोड्यूस तो से जो ऑफस्प्रिंग टाको रिप्रोडक्शन करेंगे दिस ऑफस्प्रिंग्स मस्ट बी फर्टाइल से ऑफस्प्रिंग टा रिप्रोड्यूस कर कैपासीटी रहा दरकार यदि से ऑफस्प्रिंग टा फर्टाइल जगह स्टेराइल है वो वी कैन नॉट से दैट ग्रुप एज ए स्पेसिस इज इट क्लियर नेक्स्ट पार्ट
एग्जांपल नवा में स्पेसिस रो कौन एग्जांपल ही पारी वो फॉर एग्जांपल टाइगर स्पेसिस इज टाइग्रिस लायन स्पेसिस इज लियो लियोपार्ड स्पेसिस इज पार्डस ओके मोर स्पेसिफिक स्पेसिस आर मोर स्पेसिफिक ए पर्टिकुलर इंडिविजुअल इज इट क्लियर नाउ नेक्स्ट हायर रैंक आई विल मूव दैट इज योर जेनस नेक्स्ट पार्ट इज द जेनस नेक्स्ट लेवल दैट इज द जेनस हाउस नंबर थिला कौन स्पेसिस हाउस को लेकर गोटे भिलेज हो नेक्स्ट हायर लेवल्स सो गोटे भिलेज भितर पाखापाखि किसी हाउस को इनक्लूड करवा मन कर गोटे हाउस बालेश्वर थी गोटे हाउस भुवनेश्वर थी नहीं भिलेज बन पार इट्स नॉट पॉसिबल सो जेनस कौन करवा विल पुट दूज स्पेसिस हैविंग सम कॉमन कैरेक्टर्स तो जो जो स्पेसिस गुड़ाक क्लोजली रिलेटेड थे दे आर हैविंग सम कॉमन कैरेक्टर्स इन बिटवीन देम ताको हमें गोटे कॉमन जेनस भितर पुट करवा ओके सो जेनस कंटेन्स टू और मोर क्लोजली रिलेटेड स्पेसिस जो स्पेसिस माने क्लोजली रिलेटेड थे दैट मीन्स दे शेयर कॉमन कैरेक्टर जो स्पेसिस मानकर किसी कैरेक्टर कॉमन थी से स्पेसिस को हमें कहवा रिलेटेड स्पेसिस कॉमन कैरेक्टर आसीगला माने दिस स्पेसिस आर रिलेटेड विथ ईच अदर सो ताकू हमें गोटे जेनस रिपोर्ट करवा बुझे गोटे एग्जाम्पल ना बेटर बुझीपार तुम्हें आई विल गिव यू एन एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल टाइग्रिस टाइगर स्पेसिस लियो लायन स्पेसिस पार्डस लियोपार्ड स्पेसिस यू कैन राइट टाइगर लायन लियोपार्ड सो ये तीनटा स्पेसिस आर क्लोजली रिलेटेड ओके एक्सटर्नली दे लुक सिमिलर दे हैव सम कॉमन कैरेक्टर्स तो से कौन करवा विल पुट दिस थ्री स्पेसिस इन ए कॉमन जेनस एंड हु कैन से द जेनस नेम हियर द जेनस नेम इज पंथेरा जेनस द जेनस इज पंथेरा सो पंथेरा जेनस भितर को स्पेसिस र टाइग्रिस लियो एंड लियोपार्ड आ गोटे जदि मु जेनस नेबी से जेनस भितर किछ स्पेसिस नोट करबी सपोज कानिस सो पंथेरा जेनस दैट इज डिफरेंट फ्रॉम जेनस कानिस सो कानिस भितर को टाइप रो ऑर्गेनिजम्स रहिबे हम नोट करबा कानिस इट कंटेनिंग डॉग ओल एंड जैकल यू कैन रीड द एग्जांपल डॉग Wolf and jackal species. Jackal, okay. Dog, wolf and jackal, they are similar, closely related. They have some common characters in between them. That is why dog species, wolf species, jackal species belongs to a common genus, that is Canis. And you all know the dog is called as Canis familiaris. Okay, familiaris means डग्स मैंने एवं कौन फैमिली गोटे गोटे मेम्बर हो गले दैट इज व्हाई कानिस फैमिलियरिस ओके सो नेक्स्ट पार्ट नेक्स्ट हायर रैंक आफ्टर जेनस इज स्पोर्ट द नेमोनिक्स नेमोनिक्स टा कौन थिला कीप पॉट क्लीन अदरवाइज फैमिली गॉट सिक कीप पॉट क्लीन अदरवाइज फैमिली गॉट सिक कीप पॉट क्लीन अदरवाइज फैमिली गॉट सिक
स्पेसिस कंप्लीटेड जेनस कंप्लीटेड देन फैमिली नेक्स्ट पार्ट नेक्स्ट हायर रैंक दैट इज योर फैमिली सो व्हाट इज ए फैमिली फैमिली माने गोटे परिवार है गला परिवार है गला सो फैमिली रे कौन रहबो फैमिली कंटेनिंग टू आर मोर रिलेटेड जेनस जेनसटा को प्लूराल फॉर्म रे कहिले सेटा जेनेरा कहा जाए सो फैमिली इट कंटेन्स टू आर मोर क्लोजली रिलेटेड जेनस और जेनेरा जेनेरा इज द प्लूराल टर्म सो को जेनस को आम गोटे कमन फैमिली रे पुट करी पारिबा द जेनेरा दैट शेयर कमन कैरेक्टर्स जो जेनस भितरे किछ कैरेक्टर कमन थिबो तांको आम गोटे कमन फैमिली रे पुट करिबा ओके टू आर मोर जेनेरा हैविंग सम कमन कैरेक्टर्स दे आर क्लोजली रिलेटेड टू इच अदर विल पुट देम इन ए फैमिली सो फैमिली टा कोन जेनेरा सुपर विच हायर रैंक किसी विलेज को नहीं कि हम गोटे ब्लॉक रे पुट करिबा बा गोटे पोस्ट ऑफिस हम पुट करि परिबा एग्जांपल नबा हम एग्जांपल्स रे हम देखिबा कि एग्जांपल्स रे फैमिली रे हम कोन नबा कि बहुत सारा जेनेस ता भीतर ऐड करेबा किछ जेनेस को नहीं कि रे गोटे फैमिली हो को जेनेस को नबा दोज जेनेस दैट आर क्लोजली रिलेटेड दे हैव सम कॉमन कैरेक्टर्स फॉर एग्जांपल जेनेस मु नेली पांथेरा पांथेरा जेनेस रे कोन कोन आसीबो तीनटा स्पेसीज आसीबो टाइग्रिस देन पांथेरा लियो एंड पांथेरा पार्डस टाइग्रिस टा कोन हला टाइगर स्पेसीज लियो लायन स्पेसीज पार्डस टा हि जीवो लियोपार्ड स्पेसीज सो ये जो तीनटा स्पेसीज को लेकर आम गोटे जेनस बनल दैट इज पांथेरा पांथेरा सहित आउ को जेनस रिलेटेड अच्छे से दी जन को गोटे फैमिली रिपोर्ट करवा सपोज फैलिस फैलिस गोटे जेनस ता अंडर दुटा स्पेसीज अच्छी फैलिस काटस एंड फैलिस डोमेस्टिकस तो ये है तुम काटसटा है पेट कैट डोमेस्टिकस इज द फार्म कैट सो दुटा जाक कैट सो एबे आम देखा कि फेलिस जेनस और पांथेरा जेनस दीज आर कॉमन कैरेक्टर्स एंड दिस टू जेनस आर क्लोजली रिलेटेड ओके तो से आम गोटे कॉमन फैमिली रिपोर्ट करवा और फैमिलीटा कौन हो दिस फैमिली इज कॉल्ड एज फेलिडे फैमिलीटा हो गला कौन फैलिडे फैमिली ओके फैलिडे इज ए फैमिली तो जो जेनस थिला जेनस रो हायर रैंक टाला फैमिली ए फैमिली कंटेनिंग टू और मोर रिलेटेड जेनस नाउ माय फैमिली फैलिडे दैट कंटेनिंग पांथेरा जेनस एज वेल एज फैलिश जेनस पांथेरा कंटेनिंग थ्री स्पेसीज टाइग्रिस लियो एंड लियोपार्ड and felis genus containing catus and domesticus these two species so this family felidae is different from the family canidae okay this felidae family that is different from family auda family mod lekhibi this is your canidae family okay canidae family re kon kon asibo this is the family for canidae ता अंडर रे कौन कौन आसीबो देखिबा दैट जेनस इज कॉल्ड एज कानिस या भीतर आसी गला कानिस ओरियस कानिस ल्यूपस एंड दिस टू जेनस कानिस ओरियस कानिस ल्यूपस ल्यूपस इज द फॉक्स ओरियस इज द जैकल एंड कानिस फेमिलारिस This is your dog. So ये जो तीनटा dog, fox and jackal, that is your families, Canis familiaris. I am sorry, this is Canis
फेमिलारिस डॉग कानिस लिपस फॉक्स एंड कानिस ओरियस इज मी जैकल ओके से मानकर फैमिलीटा कौन है जीवो दिस फैमिली इज कानिडे फैमिली एंड दिस कानिडे एंड फैलिडे दीज आर डिफरेंट ओके दीज आर टू फैमिलीज कानिडे फैमिली रे एग्जांपल्स हमें देखि पाले एंड फैलिडे फैमिली रे एग्जांपल्स हमें देखि पाले सो फैमिली तले कौन इट इज द हायर रैंक टू दैट ऑफ जेनस Some genus, two or more genus that are having common characters are put under a family. तबे आमे देखिबा कि किसी common families को नेकिर next higher rank बने वो that is order. So in my next class, we will be discussing about order, the next higher rank above family. Okay, thank you so much.